न इतने सुंदरकांड होते थे, न इतनी पूजा पाठ जानते थे लोग, बेचारे भोले वाले थे, कुछ नहीं। अब एक बात बताओ, विगत 10 सालों में जब कथाएं ज्यादा होने लगी, सुंदरकांड बढ़े हैं, तो एक एक शहर में 10-10 जगह कथाएं हो रही हैं, तो फिर एक आप बात बताओ हमें कि फिर लोग सुधर का है? बोलो। अब यहाँ 3 घंटा सुना है, देखना घर जाके फिर दूध गड़क का मचा होगा, काय को नहीं सुधर रहा? सुधरो, फिर सुधारने की कथा है तो फिर काय को नहीं सुधर रहा? सुधा सुधा मार्ग बताया जा रहे हैं, आप उल्टा उल्टा भागे जा रहे हैं। पहले से ज्यादा कथाएं बढ़ी हैं, कीर्तन बढ़े हैं, सुंदरकांड बढ़े हैं। पहले इतनी कथाएं कहाँ होती थी? पहले इतनी कथाएं नहीं होती कि इतने सत्संग नहीं। हमने धर्म को धर्म जगत में तो किया है, पर उसको व्यवहार जगत में नहीं ला पाए। अभी हम जितना सुनेंगे 3 घंटे सब सुन के चले जाएंगे, एक आदि निकलेगा इनमें से, और सब तो भगवान ही मालिक है हो। वो तो देखना कि रोड पे 80 फुटा पे इतनी हजारों गाड़ियां रोज भागती हैं, एक आधी पंचर हो जाती है, वो सब पंचर नहीं होती, एक आधी पंचर होगी, देखना एक आधी कोई पंचर होगी। ऐसे ही 7 दिन तक आप पूरा पंडाल भर दोगे ना, इससे सुनने आओगे तो सब में रंग नहीं चढ़ेगा, वो तो एक आध कोई भक्त पंचर हो जाएगा तो भक्ति का रंग चढ़ जाएगा। ये तो आपको हम विश्वास करके बैठते हैं, सब नहीं कर पाएंगे, एक आध जरूर कोई ऐसा निकलेगा। हमारा धर्म हम व्यवहार जगत में नहीं ला पाए। हम कितना व्यवहार में लाते हैं, बोलने में कितना व्यवहार है, करने में कितना व्यवहार है। पहले से कथाएं ज्यादा बढ़ी हैं, पहले से सुंदरकांड बढ़े हैं। तो एक बात बताओ, पहले से ज्यादा लंका कांड भी तो बढ़े हैं। पहले से लंका कांड भी कहाँ होते हैं? जिनके घर में देखो तो लंका कांड चल रहा है। पहले कहीं लंका कांड नहीं होता था। अब जिन घर में देखो तो भाई भाई को निपटाने पर चिल्लाएगा। पहले ही सब कुछ भी नहीं होते थे, पर धर्म बड़ा है बंधुओं। तो एक बात जरूर, धर्म को आप व्यवहार में जरूर लाना। इसलिए आपको हमने पहले एक सूत्र दे दिया, आप भटकना भी मत ज्यादा। एक सूत्र आपको हमने पहले दे दिया। क्या दे दिया? बोलो, अब आप बोलो क्या? मति और श्रीमती। अब आज इसको पकड़ लेना, फिर कल दूसरा पकड़ाएंगे।